Now, students will do lesson 31 of your GK book. The name of the lesson is Flightless Birds. Flightless birds means those who can't fly, जो उड़ नहीं सकते. Flightless birds have the inability to fly. मतलब वो उड़ नहीं सकते. There are more than 40 species including rabbits and penguins. मतलब 40 species ऐसी हैं birds की जो उड़ नहीं सकती. और उनमें इनके नाम है रेटिट्स एंड पेंगुइन्स भी हैं उसमें. Fill in the blanks to complete the facts with the help of clue box given below. First is dash is the largest living bird weighing about 156 kg and with a height of 2.8 meter. तो ये सबसे लार्जेस्ट बर्ड भी है. लार्जेस्ट लिविंग बर्ड क्या है? ऑस्ट्रिच. इसका इतना वेट होता है 156 और हाइट 2.8 मीटर. ऑस्ट्रिच. Second, they grow to an average of 33 centimeter in height and 43 centimeter in length. Mostly found in southern Australia and New Zealand. They are often called fairy penguin. Fairy penguin जो है ये देखो पिक्चर में. They are found in southern Australia. मतलब southern Australia में और न्यूजीलैंड में मिलते हैं और ये उनकी हाइट और लेंथ है. Next is kiwi are found in New Zealand. They have nostrils on the tip of their bills instead of the base. तो जो इनकी nostrils हैं वो कहाँ पे हैं? इनके बिल्स में है, ना कि बेस में. यहाँ पे उनके जो है उनके nostrils है, नाक का जो गड्ढे होते हैं वो वहाँ पे है. और इनका नाम क्या है? कीवी है और ये न्यूजीलैंड में पाई जाती है. दिस इज़ द पिक्चर ऑफ अ कीवी. Next is kakapo is a large flightless natural solitary parrot from New Zealand. ये एक पैरेट है ककापो और ये फ्लाइटलेस ही उड़ नहीं सकती और नेचुरल और सॉलिटरी पैरेट है. मोस्टली अकेले रहते हैं जो ये वो हैं न्यूजीलैंड में पाए जाते हैं. इनका नाम है ककापो. नेक्स्ट इज रिया. Rhea flap their wings while running which gives them stability. तो जो बर्ड है ये दौड़ते समय अपने विंग्स जो जैसे उड़ रहे हैं वैसे करते हैं फ्लैप ताकि इन्हें स्टेबिलिटी मिले दौड़ने के लिए. ना ये उड़ तो सकते नहीं है तो ये अपने विंग्स की इसलिए यूज़ करते हैं रनिंग के लिए, स्टेबिलिटी के लिए. दीज आर रिया. रिया की ये पिक्चर है. They sport colorful helmets made of keratin. They have glamorous fur capel. They are known as cassowary. ये cassowary है. ये कलरफुल हेलमेट्स होते हैं इनके केराटिन के मेड ऑफ रहते हैं जो इनके ऐसे सर में रहते हैं. और दे हैव ग्लैमरस फर. मतलब ये जो इनकी बॉडी में फर है वो ग्लैमरस हैं, कलरफुल फर है कैपल के जैसे. उनको क्या कहते हैं? कैसोवेरी. अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? फ्लाइटलेस बर्ड्स